हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का। आज गुलाब के पौधे के ऊपर बात करेंगे। इस वीडियो में गुलाब के पौधे में करने के लिए 3 ऐसे ज़रूरी काम आपको बताऊंगा जिसे आपको अभी ज़रूर करना है। अगर आपके क्षेत्र में अभी बारिश हुई है तो ये काम आपको अपने गुलाब के पौधे में ज़रूर करना चाहिए, और अगर बारिश नहीं हुई है तब भी आप ये तीनों काम अपने गुलाब के पौधे पर ज़रूर करें। इससे गुलाब के पौधे को कोई नुकसान नहीं होगा बल्कि फ़ायदा ही होगा। लेकिन अगर आपका गुलाब का पौधा बेमौसम बारिश से प्रभावित हो चुका है तब तो यह तीनों काम आपको अपने गुलाब के पौधे में करना ही करना है। इससे आपके गुलाब के पौधे में किसी भी तरह के फंगस, डाइबैक वगैरह की समस्या नहीं आएगी, और पौधा हेल्दी होने की वजह से हम जो भी न्यूट्रिशंस अपने गुलाब के पौधे को देंगे उसे पौधा पूरी तरह से इंटेक कर पाएगा और ढेरों फ्लावर प्रोड्यूस करेगा। तो चलिए जानते हैं अभी बारिश के बाद गुलाब के पौधे में कौन कौन से कार्य करने ज़रूरी हैं। दोस्तों, गुलाब के पौधे में जो सबसे ज़्यादा समस्या आती है वो है डाईबैक की समस्या। डाईबैक में शाखाओं के टॉप पार्ट सूखने के बाद वह धीरे धीरे नीचे की ओर बढ़ने लगता है। मतलब गुलाब के पौधे में होता क्या है, किसी ब्रांच का एक जगह ड्राई होने के बाद काले पड़कर वह समस्या वहीं तक सीमित नहीं रहता, वह धीरे धीरे नीचे की तरफ बढ़ने लगता है। यही डाईबैक है। यह समस्या गुलाब के पौधे में सबसे ज़्यादा रहता है। लेकिन अगर बेमौसम बारिश हुई तो यह समस्या गुलाब पर आनी ही आनी है। इस समस्या से गुलाब के पौधे को बचाने के लिए आपको पौधे को अच्छे से चेक करके सारे डेड ब्रांच को कट करके हटा देना है। जितने भी इन्फेक्टेड ब्रांच, इन्फेक्टेड पत्तियां आपको दिखे सभी को आपको कट करके हटा देना है। डेड ब्रांच को आपको डेड पार्ट से थोड़ा नीचे से कट करना है, जिससे डाईबैक के दोबारा से आने की गुंजाइश न रहे। इसके बाद सारे कट वाले पार्ट में आपको बुझा हुआ चूना या कोई फंगीसाइड का लेप आपको लगा देना है। फंगीसाइड में आपको जो भी इजीली मिल जाए, चाहे वो ट्राइकोडर्मा हो, स्यूडोमोनास हो, या कोई भी फंगीसाइड अच्छी कंपनी का लेकर आप उसका उपयोग कर सकते हैं। पूरे कट वाले पार्ट में इनके लेप से अच्छे से कवर कर दीजिए। इसके अलावा पत्तियों में लंबे समय तक पानी रुके होने की वजह से फंगस बहुत जल्दी अटैक कर जाता है। आपको पत्तियों में काले काले धब्बे यानी ब्लैक स्पॉट देखने को मिलेंगे। अगर आपको यह स्पॉट दिख जाए तो इसका मतलब कि पत्तियों में फंगस लग चुका है। इससे बचाने के लिए भी आपको फंगीसाइड का ही स्प्रे करना है। शाम के वक्त आपको यह स्प्रे करने का काम नहीं करना है। यह काम आपको दिन में ही करना है ताकि सारे पत्ते दिन भर में अच्छे से सूख जाएं। स्प्रे करने के बाद बचे हुए फंगीसाइड के घोल को आपको मिट्टी में भी डाल देना है, जिससे कि जड़ों में भी फंगस अटैक न करने पाए। इन सभी के अलावा जब कई दिनों तक बेमौसम बारिश होती है और पत्तियों को सूर्य की रोशनी नहीं मिलती है तो पौधे में जो भी कलियां बनी हुई होती है वह सभी भी काली पड़ने लगती हैं, और पत्तियों में क्लोरोफिल की मात्रा भी कम हो जाती है। और आप सभी जानते ही हैं, क्लोरोफिल की उपस्थिति में ही पत्तियां भोजन बनाती हैं। तो इस सिस्टम को सही करने के लिए आपको जब भी मौसम खुले आपको मैग्नीशियम सल्फेट का स्प्रे पौधे में कर देना है। मैग्नीशियम सल्फेट जो कि एप्सम सॉल्ट में पाया जाता है, इसे आपको हाफ चम्मच तक 1 लीटर पानी में डिजॉल्व करके स्प्रे करना है। इससे क्लोरोफिल की मात्रा बढ़ेगी और पत्तियां फोटोसिंथेसिस की क्रिया तेज़ी से कर पाएंगी, और पौधे को जो भी हानि हुई है अभी बेमौसम बारिश में उसे पौधा तेज़ी से कवर कर लेगा। इसके अलावा अभी फ्लावरिंग बर्ड्स और कोमल कोमल भागों में यानी जो भी नए नए शूट्स निकलते हैं उन सभी में एफिड्स का अटैक बढ़ जाता है। इसके लिए आपको पेस्टिसाइड का स्प्रे करना है। मैं सभी वीडियोज़ में आपको पेस्टिसाइड में इमिडाक्लोप्रिड यूज़ करने के लिए कहता हूँ। इससे पेस्ट बहुत जल्द कंट्रोल में आ जाते हैं, क्योंकि यह 100% केमिकल पेस्टिसाइड है और यह हाईली पॉइजनस भी है। इसे आपको बच्चों की पहुंच से हमेशा दूर ही रखना है, और इसका स्प्रे करने के बाद आपको अपने हाथों को डेटॉल वगैरह से अच्छे से धो लेना है, भूलना नहीं है। तो दोस्तों, ये तीनों ज़रूरी काम अभी बारिश के बाद आपको गुलाब के पौधे में करना ही है। अगर आपको अपने गुलाब के पौधे से ढेर सारे फ्लावर्स लेने हैं तो, क्योंकि पौधा पूरी तरह से हेल्दी रहेगा और उसमें किसी भी तरह के फंगस, पेस्ट अटैक और डाईबैक वगैरह की समस्या नहीं आएगी, तभी आपका गुलाब का पौधा ढेरों की संख्या में फ्लावरिंग कर पाएगा। यह वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए और गुलाब के शौकीन लोगों तक इस वीडियो को पहुंचाइए, शेयर कीजिए। थैंक यू।